मैं हमेशा ऊपर वाले से कहता हूँ कि मुझे कभी किसी का ना तो छीना हुआ मिले, ना किसी का नसीब का मिले। मुझे मेरी जिंदगी में मेरे ही नसीब का मिले, और अगर नहीं भी मिले तो कोई बात नहीं। मैं जितनी मेहनत कर रहा हूं, मुझे मेरी मेहनत का बस उतना ही मिले। मैं लालच नहीं रखता, ना तो लोगों से, ना ऊपर वाले से कि मुझे मेरी मेहनत से मुझे ज्यादा दे। मेहनत करने की वो मेरे अंदर काबिलियत दे, मेरे अंदर जज्बा दे, और मैं जितनी मेहनत कर रहा हूं बस मुझे उसका मिले। मुझे किसी का नहीं चाहिए। मुझे किसी से एक्सपेक्टेशन मैंने रखना बंद कर दी है कि मुझे इससे मिल जाए, इससे आगे बढ़ जाऊं।